एक छोटे गांव में म्याऊ नाम की बली रहती थी, जिसे फुटबॉल खेलने का बहुत शौक था। सब जानवर उस पर हंसते थे, कहते थे बली फुटबॉल नहीं खेल सकती। लेकिन एक दिन जब टीम का कप्तान जख्मी हो गया, तो मियाओ ने मैदान में कदम रखा। उसने तेजी से गेंद को डॉज किया, एक शानदार कुक मारी, और गोल। सारा मैदान खुशी से गूंज उठा। मियाओ बनी फुटबॉल चैंपियन बली। अगर आपको यह कहानी पसंद आई, लाइक करें,